अस्सलाम वालेकुम जी, रायसन नवाज़ आपसे मुखातब हूँ और आपको एक नए व्लॉग में खुश आमदीद कहता हूँ। आज का व्लॉग भी हमारा जी विलेज लाइफ के ऊपर ही है। विलेज लाइफ के जो डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं इंशाल्लाह आज आपको वो दिखाएंगे। तो अगर आप विलेज लाइफ को पसंद करते हैं या अगर आप ख़ुद एक विलेजर हैं तो वीडियो मुकम्मल देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें और आइए मिल के हम विलेज लाइफ को प्रमोट करते हैं। टीके का फर्क पिया हो चलो। हाँ हाँ सिरप दे गया अल्लाह बेहतर कर। ये जी अपना अशल माशाल्लाह।
एक ही चीज़ लाया ने जी। हाँ जी। हाँ हाँ कुआर गंदल है वो। अच्छा अच्छा अच्छा, बेहतरीन हो गया जी। ये इनकी सब्ज़ी है जी। ये माई हमारे सामने खड़ी हैं और इन्होंने ये देखें एक छोटा सा सेटअप बनाया हुआ है सब्ज़ी का। और ये कपड़े सुखाने के लिए डाले हुए हैं। ठीक है, ऐसे ये एक विलेज का कल्चर है कि जो ये लकड़ियों के ऊपर इस तरह ये कपड़े फैला दिए जाते हैं और ये फिर सूख जाते हैं। एवं ना जी? जी जी, सूख जाते हैं जी, बिल्कुल जी, बेशक बेशक, शुक्र है। क्या हो गया, क्या हो गया? आ जाओ आ जाओ। मेरे साथ है जी नूरे जहान और इसके पीछे अशल है। वी आर ऑन ए वॉक। आ जाओ। और इनको साथ लाने का मकसद ये होता है कि इनकी भी वॉक हो जाती है और इनसे मुझे भी बड़ी मोटिवेशन मिलती है। बिकॉज़ आई फील वेरी चार्ज जब ये मेरे साथ दौड़ रहे हों या मेरे साथ ये वॉक पे हों, तो मैं बड़ा एनर्जेटिक फील करता हूँ। तो इसलिए इन दोनों को मैं साथ लेके आता हूँ। ये कुत्ते का बच्चा भाग गया जी। अच्छा, यहाँ पे ये देखें आलू की फसल है और उसको पानी चला हुआ है और साथ खाद भी है। ये चेक करें, बड़ा खूबसूरत, वेरी पीसफुल। अच्छा, वो कुत्ते का बच्चा भौंक रहा है जी। अब देखें, जो ही हम उसके नज़दीक जाते हैं तो वो दौड़ लगा देता है। बाकी आप व्यू लें। इसको चेक करें। माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो भाई चलो। अशल पूरा इंजॉय कर रहा है जी, माशाल्लाह। चलो बेटे, आजो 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 आजो। ठीक है ठीक है। ठीक है, दौड़ लगाई है जी हमने। ठीक है, बस बस।
आप ये एक व्यू चेक करें। देखें, सुनसान, खामोशी, सुकून, ना बंदा ना बंदे की ज़ात, नेचर है, सब्ज़ा है, परिंदे उड़ रहे हैं, और मैं और मेरी नूरे जहान, और पीछे अशल भी है। अशल काफ़ी पीछे रह गया जी, अब देखें दौड़ता आ रहा है। अशल आजो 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 आजो, आजो भाई आजो, चले आजो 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 आजो। अच्छा आप ये सामने चेक करें जी, बगले बैठे हैं, ये चेक करें, देखिए कितना खूबसूरत है। अगर मेरे पास घोड़ी ना होती तो मैं यकीनन वहाँ इनके पास जाता। बाकी ये व्यू लें आप। आजो, ਹੁਣ ਲੱਗ ਜਾਵਾਂ मैं ਕੋਲੋਂ। ओए आ जागा, वेख ला अपनी हरकतां। भी तेनों और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।